इस पक्षी का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है क्योंकि ये कोई साधारण पक्षी नहीं बल्कि ये एक ऐसा पक्षी है जिसका घोंसला आज तक किसी ने नहीं देखा। ये पक्षी ईगल से भी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि इसे रात का शैतान कहा जाता है और ये जैसे ही सूर्यास्त होता है तो ये अपने शिकार पर निकल जाते हैं। ये पंखों की बिना आवाज के साथ शिकार को फाड़ कर रख देते हैं। यूरोप के देशों में तो लोग इसे भूत मानते थे क्योंकि उनका मानना था कि ये पक्षी रात में बकरियों का दूध पीता है। What? लेकिन अब ये पक्षी विलुप्त होने वाला है। इसके पंखों के पीछे लगे ये पंख इसको हवा में तेज उड़ाने व ड्रिफ्ट मारने में काम आते हैं। वैसे आप इस पक्षी को कितने नंबर देना चाहोगे?